हेलो दोस्तों, ये है वेस्टीज़ का आयुशांति रेस्टो केयर। जैसे कि बारिश का मौसम शुरू हो चुका है, लोगों को सर्दी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम होने लगी है। ये वेस्टीज़ का आयुशांति रेस्टो केयर बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। ये 6 हर्ब से मिलकर बना हुआ है। अदरक, काली मिर्च, तुलसी, पिपली, गिलोय, कंकड़ी जैसे चीज़ों से बना हुआ है। ये जो है हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है, और अस्थमा है या आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, इन सभी समस्या को दूर करता है। इसमें तुलसी का भी अर्क पाया जाता है, जो हमारी सांस की नली को लचीला बनाता है और सांस लेने में आराम मिलता है। सर्दी खांसी जुकाम से ये निजात दिलाता है। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है।